ये अब देखिए, चाहिए ना, मैं अपने घर के गार्डन में एक चिचड़ी का पौधा होता है, उसका पेड़ पाई पौधा, तो उसका डंठल है, उसका दत्वन करूँगी। सुना है अच्छा होता है, करूँगी, करके देखती हूँ। ये पालक काट लेती हूँ मैं, थोड़ा सुबह हो गई है तो खाना वाना के लिए। वाह, ये मेरा पालक चुराई हो गया है। अभी कुछ दिन पहले इसको बोए किया था, बुआई दाल में डालने के लिए निकाल लेती हूँ। आज नहीं बनाऊंगी। ये मैंने काट लिया है। ये देखिए, मैं अपने गार्डन में अपने बैठने के लिए रखी हूँ, जो कि साफ कर लेती हूँ, क्योंकि ऊपर सब पेड़ है इसलिए गंदा हो जाता है। नेचुरल तरीके से रहना मुझे बहुत अच्छा लगता है। यूँ समझिए कि नेचर ही मेरी लाइफ है, इसलिए मैंने अपने घर में ही इतना बगीचा जंगल जैसा लगा लिया है। बहुत लोग हंसते भी हैं, उनको लगता है पागल है, घर में इतने पेड़ पौधे लगाती है, पर मुझे अच्छा लगता है। इसलिए देखिए, मेरा घर समझिए या गार्डन या फार्म हाउस जैसा मैंने बना दिया है एकदम। मुझे बहुत सुकून मिलता है यहाँ। कहीं कोई काम करते हैं, इसके अलावा अगर यहाँ करते हैं तो दोगुनी एनर्जी मिलेगी, एकदम सुकून वाला। हमेशा चिड़ियों की चहचहाहट मिलती रहेगी, अच्छी अच्छी हवा। ये कुछ मैं पेड़ पौधे लगाने का इंतज़ाम करती हूँ, क्योंकि मैं कुछ दिनों के लिए कहीं चली गई थी घर से। मेरा बहुत सारा पेड़ सूख गया, कोई इसका देख रेख नहीं किया। तो अब मैं धीरे धीरे सब थोड़ा बहुत फिर से अच्छे से लगा रही हूँ। ये आज मैं एलोवेरा लगा दूँ। इधर है, दूसरी जगह है, अच्छे से नहीं है, वो कहीं इधर कहीं एक दो उधर, तो मैं एक जगह अच्छे से लगा देती हूँ। ये सब लोगों को सुनने पढ़ने में अच्छा लगता है, पर अगर खुद लगाना हो तो कोई नहीं चाहता कि ये सब पेड़ पौधे लगे। सबको तो एकदम अच्छे अच्छे टाइल्स वाले घर ही चाहिए। पर मुझे ये अच्छा लगता है, इसलिए मैंने अपने घर को पूरा इसको, ये एलोवेरा ऐसा है, इसको चाहे जैसे लगा दो लग जाएगा आराम से, बस पानी दे दो। फिर ये बहुत छोटा सा है, इसमें फूल लगाने के लिए लगाई थी, इसमें अपना एक छोटा सा मम्मी ने लगा दिया था उसमें, तो मैंने नीचे लगा दिया इसको अच्छे से।
इतना नेचुरल बना दिया है मैंने इस घर को ना, अपने छोटे से गार्डन को, कि इतना सुकून मिलेगा आपको, कहीं पार्क में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मुझे बहुत अच्छा लगता है ये एकदम नेचर टाइप घर बनाना। और मेरा ज़्यादातर समय भी यहीं बीतता है। घर में मुझे अच्छा ही नहीं लगता, मुझे ये नेचर वाला मौसम बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं इधर ही ज़्यादा रहती हूँ। कुछ भी करना होता है तो भी इधर ही करती हूँ। और आज ये ज़रूरत भी इसी की है। ऐसे लोग मजाक लेते हैं, पर आज ऑक्सीजन के लिए तो ये मारे मारे फिर रहे हैं लोग। वैसे मैंने घर में ही गिलोय भी लगाए, दिखाऊंगी अगले वीडियो में आपको कि मैंने कैसे लगाया है। वो भी लगा रहे थे तो सब बहुत लोग कह रहे थे, अरे घर में ये सब क्या लगाती है, और आज ज़रूरत है तो सभी लोग मांग मांग कर ले जाते हैं। कोविड में सबको पता चला कि गिलोय की भी ज़रूरत पड़ती है, क्या होता है। अब सब लोग देखिए, सब्सक्राइब नहीं किया है आप तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैं थैंक यू फॉर, आप जी नेचर लाइफ पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।